إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واتقوا فتنة لا تصيبن الذين منكم لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. گزشتہ دو جمعوں سے نوجوانوں کا طرز زندگی کی اصلاح ضروری ہے اس تعلق سے گفتگو چل رہی تھی اور یہ عرض کیا گیا تھا کہ نوجوانوں کو دین کی طرف رجوع کرنا چاہیے, دین سیکھنا چاہیے اور دین کے مطابق زندگی گزارنی چاہیے. اس میں تعلیم و تربیت ایک بنیادی اہمیت کی حامل ہے کہ نوجوان تعلیم بھی حاصل کریں اور تربیت بھی ان کی ہو. دو جمعوں کے بعد ہمارے ذہن میں یہ بات آئی تھی کہ ممکن ہے کچھ لوگوں میں بیداری پیدا ہوئی ہو اور وہ آ کر یہاں معلوم کریں گے کہ صاحب کلاسیں کب سے شروع ہو رہی ہیں اور پڑھائی کب سے شروع ہوگی. لیکن ابھی تک ایک اللہ کا بندہ بھی یہ پوچھنے یہاں نہیں آیا. یہ نہایت افسوسناک صورتحال ہے اور تشویشناک بھی ہے. ہم میں سے ایسے بہت سارے لوگ ہیں جن کی عمریں 40-50 اور اس سے اوپر پہنچ گئی ہیں لیکن انہیں پوری نماز صحیح طور پر یاد نہیں. میں کل ہی کی بات آپ کو بتاتا ہوں. ایک صاحب جن کی عمر 45 سے کچھ اوپر ہوگی, نمازی ہیں 5 وقتہ, میں نے ان سے معلوم کیا کہ دونوں سجدوں کے درمیان کیا پڑھتے ہو, تو پہلے تو وہ ذرا ہچکچائے اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ سبحان اللہ و بحمدہ ہی پڑھتا ہوں. یہ صورتحال ہے ان لوگوں کی جو نمازوں میں حاضر ہوتے ہیں, باجماعت نماز پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن نماز سیکھ لیں, نماز کی دعائیں یاد کر لیں, عقیدے کے مسائل سیکھ لیں, قرآن مجید پڑھنا جان لیں اور اگر پڑھنے میں کوئی کمی ہے تو اسے درست کر لیں, اس کے لیے تیار نہیں. یہ بہت افسوسناک صورتحال ہے. میں نے بھی جو آیت پڑھی ہے, اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً, ڈرو اس فتنے سے جو صرف ظالموں کے لیے ہی نہیں ہوگا بلکہ اور لوگ بھی خواص بھی اس کا شکار ہوں گے.
उस फितने से डरो। फितने का लफ्ज़ बड़ा आम है, ये अरबी ज़बान का लफ्ज़ है और उर्दू में भी इस्तेमाल होता है। फितना किसे कहते हैं? फितने का माना है आजमाइश, इम्तिहान, गुमराही, अजाब, शिर्क, मासियत यानी नाफरमानी और दीन से दूरी। ये तमाम मानी फितने के ज़ेल में आते हैं। फितना कहीं आजमाइश और इम्तिहान की सूरत में होता है, फितना कहीं गुमराही की सूरत में होता है, फितना कहीं नाफरमानी और दीन से दूरी की सूरत में होता है, फितना कहीं अजाब की सूरत में होता है। अलग अलग मौक़ों पर अलग अलग माना इस लफ्ज़ के आते हैं। क़ुरान और हदीस में इस लफ्ज़ का कसरत के साथ इस्तेमाल हुआ है। मुहद्दिसीन रहिमहुमुल्लाहु अलैहिम अजमाइन ने अपनी अपनी किताबों में किताबुल फितन के नाम से मुस्तकिल एक बाब और एक चैप्टर कायम किया है। तो फितना माल का भी होता है, फितना औलाद का भी होता है, फितना घर का भी होता है, फितना मस्जिद में भी होता है, फितना कारोबार में भी होता है। मुख्तलिफ जगहों पर फितने की मुख्तलिफ सूरतें हैं। फितना औरतों का भी होता है, फितना मर्दों का भी होता है। घरों का फितना क्या है कि घरों में इत्मीनान व सुकून न हो, इंतशार हो, झगड़ा हो, लड़ाई हो, ये घर का फितना। तो मेरे भाइयों, फितने मुख्तलिफ तरह के हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया वत्तकू फितनतल्ला तुसीबन्नल्लज़ीन ज़लमू मिनकुम खासा। उस फितने से डरो, बचो उससे, जो सिर्फ ज़ालिमों के लिए नहीं होगा बल्कि खवास भी उसका शिकार होंगे। अब एक लफ्ज़ आजकल बड़ा इस्तेमाल हो रहा है उलमा की तकरीरों में, अखबार के मजामीन में और मुस्लिम मुआशरे के ताल्लुक से जो ख़बरें आती हैं उनमें, वो लफ्ज़ है इर्तिदाद। इर्तिदाद, जो आदमी इर्तिदाद का शिकार होता है उसे मुर्तद कहते हैं। इर्तिदाद क्या है? इर्तिदाद कहते हैं पलटने को, फिरने को। और दीनी इस्तलाह में इर्तिदाद कहा जाता है कि वो शख्स जिसने इस्लाम कबूल किया या जो ख़ानदानी मुसलमान है, अल्लाह उसके रसूल पर ईमान रखता है, क़ुरान मजीद को अल्लाह का कलाम मानता है, फरिश्तों पर ईमान रखता है, किताबों पर ईमान रखता है, वो इन चीज़ों का इनकार कर दे, इनसे फिर जाए। मैं नहीं मानता क़ुरान को, मैं नहीं मानता हदीस को, मैं नहीं मानता फरिश्तों को, क़यामत को नहीं मानता, ये इसे कहते हैं इर्तिदाद। और जो शख्स इर्तिदाद का शिकार होता है उसे कहते हैं मुर्तद। तो आज इस पर बड़े बयानात हो रहे हैं और इस पर अखबार में मजामीन भी बहुत आ रहे हैं। फितना इर्तिदाद, हमारे बच्चे और बच्चियाँ, ये फितना इर्तिदाद तो पुराना फितना है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद भी बहुत से लोग मुर्तद हुए और उनसे फिर जंग की गई। हज़रत खालिद बिन वलीद रदियल्लाहु ताला अन्हु की क़ियादत में जंग हुई। कुछ लोग ज़कात देने से के मुनकिर हो गए, वो भी मुर्तद हुए, उनसे भी जंग की गई। इसी तरह बहुत सारे वाक़यात तारीख़ की किताबों में हैं। लेकिन इस बात को हमें हर वक्त अपने ज़हन में रखना चाहिए,
کہ کوئی شخص یا افراد یا گروہ اگر مرتد ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی ذات پر کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افإن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, اگر ان کو قتل کر دیا جائے یا ان کی وفات ہو جائے تو کیا تم الٹے پیروں اسلام سے واپس ہو جاؤ گے؟ اور اگر کوئی شخص اسلام سے واپس ہوتا ہے, اسلام سے پھرتا ہے, تو فلن یضر اللہ شیئا, وہ اللہ تعالیٰ کو کوئی نقصان نہیں کرتا, اللہ تعالیٰ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا. تو اللہ تعالیٰ کی ذات پر اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. فرق پڑتا ہے اس شخص پر یا اس گروہ پر جو ارتداد کا شکار ہوتے ہیں, کہ ان کے تمام اعمال اکارت ہو جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا وَمَنْ يَرْتَدِدْ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ فَيَمَتْ وَهُوَ كَافِرٌ فَأُولَئِكَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ کے دین سے پھر جاتے ہیں, اللہ تعالیٰ کے دین سے منہ موڑ لیتے ہیں, دین کو چھوڑ دیتے ہیں, اور اسی حال میں وہ دنیا سے چلے جاتے ہیں, فَيَمَتْ وَهُوَ كَافِرٌ, کفر ہی کی حالت میں ان کی موت واقع ہوتی ہے. فَأُولَئِكَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ, دنیا اور آخرت کے ان کے تمام اعمال اکارت کر دیے جاتے ہیں, اور یہی ہیں وہ لوگ جو ہمیشہ جہنم میں رہیں گے. تو یہ اعلان ہے ان لوگوں کے لیے جو اسلام سے پھر جاتے ہیں. جیسا کہ میں نے عرض کیا, آج اس کا بڑا چرچا ہے کہ مسلمان نوجوان اور خاص طور پر لڑکیاں ارتداد کا شکار ہو رہی ہیں. اعداد و شمار بھی بتائے جا رہے ہیں, لیکن اس میں کچھ حقیقت ہے اور کچھ پروپیگنڈا ہے, اور پروپیگنڈے کے ذریعے یہ بات پھیلائی جا رہی ہے مسلمانوں کو مرعوب کرنے کے لیے کہ لاکھوں کی تعداد میں مسلمان لڑکیاں مرتد ہو گئی. ایسا نہیں ہے, کچھ واقعات ہیں ضرور ہیں, لیکن وہ لاکھوں کی تعداد میں نہیں ہیں. یہ پروپیگنڈا ہے مسلمانوں کو مرعوب کرنے کے لیے. ہمیں کیا کرنا چاہیے ان حالات میں, اور کس طرح ہمیں ان حالات کو فیس کرنا چاہیے, اس کے لیے ہم سب کو فکر مند ہونے کی ضرورت ہے, اور اپنے اندر احساس جگانے کی ضرورت ہے, اپنے آپ کو جگانے اور بیدار کرنے کی ضرورت ہے. اور وہ اسی طرح کہ ہم اللہ تعالیٰ کے دین کو اس کی تمام حقانیت اور اچھائی کے ساتھ دل کی گہرائیوں سے قبول کریں, اور ذرہ برابر اس میں شک نہ کریں, اس کو سیکھیں, اس کا علم حاصل کریں, اس پر عمل کریں, اس کی طاقت دیں. ہمارے معاشرے میں لڑکیوں میں جو بے راہ روی پھیل رہی ہے, اس کی کچھ وجوہات ہیں, اور وہ حقیقت ہے, سچائی ہے. مسلمان بچیاں جس طرح سے بے دینی کی زندگی گزار رہی ہے, وہ ہم میں سے ہر ایک آدمی جانتا ہے, وہ ڈھکا چھپا نہیں ہے. اس میں سب سے بنیادی کمی گھر کی ہے. ماں باپ بچی کی تربیت پر توجہ نہیں دے رہے,
बचपन ही से लड़की को गलत किस्म के, ख़राब किस्म के, औरियाँ किस्म के कपड़े पहनाते हैं। और ये कहा जाता है अभी तो छोटी है, जब बड़ी होगी तो सब ठीक हो जाएगा। नहीं मेरे भाई, नहीं, ये अभी से इसका जो जहन बनेगा बच्ची का, ये बोलने लगी है, चलने फिरने के लायक हो गई है, स्कूल जा रही है, अभी से इसकी तरबियत की ज़रूरत है। इसका जहन दीनी जहन बनाने की ज़रूरत है। अभी से इसको हिजाब के बारे में बताने की ज़रूरत है। अभी से इसको अल्लाह और उसके रसूल का तारुफ़ कराने की ज़रूरत है। इसके दिल में दीन की मोहब्बत पैदा करने की ज़रूरत है बचपन ही से। और लिबास एक बहुत अहम चीज़ होती है, ख़ास तौर पर औरत का लिबास। तो बचपन ही से अच्छा ढंग का, कायदे का ऐसा लिबास बच्चियों को पहनाइए कि जिसमें उसका पूरा जिस्म ढक जाए। आस्तीन के बगैर लिबास मत पहनाइए, आस्तीन कटा लिबास मत पहनाइए जिससे उसका ये जिस्म, ये बाजू, ये नज़र आता हो। इतना बारीक लिबास मत पहनाइए कि उसका जिस्म नज़र आता हो। उसे स्कर्ट मत पहनाइए कि नीचे चड्डी है और ऊपर स्कर्ट है, टांगे उसकी खुली हुई, ऐसा लिबास मत पहनाइए। तो घर ही से तरबियत की ज़रूरत है। तो सबसे पहली चीज़ ये है कि मुसलमान अपने घरों में अपने बच्चे और बच्चियों की तरबियत पर ख़ास तवज्जो दें। वालिदैन अपनी बच्चों को वक्त दें, उनके साथ वक्त बिताएं और उनका जहन इस्लामी जहन बनाएं। ये माँ बाप की ज़िम्मेदारी है। दूसरी बात जो बड़ी अहम है और जिसको इस मिंबर से बरसा बरस से कहा जाता रहा है, आज भी उसको दोहरा रहा हूँ, और सिर्फ मैं दिल्ली की बात करता हूँ, मुल्क तो बहुत बड़ा है और मुसलमानों की तादाद भी 25-30 करोड़ से कम नहीं है, ज़्यादा ही होगी, और अच्छे खासे बाहैसियत मुसलमानों की तादाद भी मुल्क में खासी है। मैं सिर्फ दिल्ली की बात करता हूँ, दिल्ली में बड़े बड़े बाहैसियत लोग हैं, और पता चलता है जब उनके यहाँ शादियाँ होती, शादियों में कितना पैसा खर्च होता, 50 लाख, 1 करोड़, 2 करोड़, ढेरों सोना दिया जा रहा है, कीमती से कीमती कपड़े दिए जा रहे हैं, नकद दिया जा रहा है लाखों रुपए, ये सब हो रहा है हमारे माशरे में। और मुझसे ज़्यादा आप हज़रात जानते हैं, मुझे तो इस बारे में कुछ बातें पता भी नहीं, आपको ज़्यादा इल्म होगा, कितना पैसा शादियों पर बर्बाद हो रहा है। काश वो पैसा शादियों पर फजूल खर्ची से बचाकर हम अपने तालीमी इदारे खोलें। ईमानदारी से सोचिए, लड़कियों का कॉलेज और लड़कों का कॉलेज अलग अलग, दोनों के कॉलेज कितने हैं हमारे दिल्ली में? एक भी नहीं। कुछ स्कूल तो ऐसे हैं जो 12वीं क्लास तक है, वहाँ भी मखलूत तालीम होती है, लड़के भी जा रहे हैं, लड़के भी जा रहे हैं। 12वीं क्लास में जो बच्ची है वो बाली हो चुकी होती है, और जो लड़का 12वीं क्लास में पढ़ रहा है वो भी बाली हो चुका होता है, एक साथ एक क्लास में बैठे हैं। बुराई नहीं पनपेगी, खराबियां पैदा नहीं होंगी, वहाँ मुस्लिम भी हैं, गैर मुस्लिम भी हैं पढ़ने वाले, क्या उनमें आपस में बातचीत नहीं होगी, ताल्लुकात नहीं बनेंगे? ये सब हो रहा है। और इसी के नतीजे में घर में दीन सीखा नहीं, दीन से मोहब्बत नहीं, दीन को जाना नहीं, और स्कूल में जो 12वीं क्लास तक का स्कूल है, आगे कॉलेज का जहाँ तक मसला है उसको जाने दीजिए, वहीं से सिलसिला शुरू हो जाता है बुराई का, खराबी का। और फिर लड़कियाँ अपने माँ बाप से बगावत करती हैं,
और जिसके साथ चाहती हैं चली जाती हैं। ये वाकयात रात दिन हो रहे हैं, इस पे कंट्रोल कैसे होगा? जब तक हम अपने स्कूल कायम नहीं करेंगे, लड़कियों का अलग स्कूल हो, लड़कों का अलग स्कूल, जहां दोनों अलग अलग तालीम हासिल करें, इसी तरह कॉलेज बनाने की ज़रूरत है। और मेरे भाइयों, मुसलमानों के लिए कोई मुश्किल नहीं है, माली एतबार से कोई मुश्किल नहीं है। एक सीज़न जो शादियों का आता है, सिर्फ एक सीज़न का फजूल खर्ची का पैसा रोक लें मुसलमान, इन साहब नहीं करेंगे कोई फजूल खर्ची, वही पैसा कई कॉलेज कायम करा देगा, कई स्कूल कायम हो जाएंगे, बच्चियों की इस्मत महफूज हो जाएगी, उनकी इज्जत बच जाएगी, मुसलमान ख़ानदानों की इज्जत महफूज हो जाएगी, बच्चियां तालीम भी हासिल करेंगी, उनकी इज्जत और नामूस भी महफूज रहेगी। लेकिन आज हमारे कानों पर जू नहीं रहती, हमारे अंदर एहसास पैदा नहीं होता। बड़े शौक से बाप चेहरे पे दाढ़ी भी है, हाजी साहब भी हैं, हाफिज़ साहब भी हैं, नमाजी साहब भी हैं, रोज़ेदार साहब भी हैं, और फलां साहब भी हैं, और फलां साहब भी है, बच्ची को स्कूटर पे बिठा के स्कूल छोड़ने जाते हैं, उस स्कूल में कि जहाँ औरियाँ लिबास होता है, लिबास यहाँ तक है टांगे खुली हुई, बच्ची जवान है, मोहल्ले से निकली है ज़रा थोड़ा सा दुपट्टा लपेट कर, उसके बाद वहाँ क्या हाल है उसका? हमारी गैरत कहाँ चली गई? न ईमानी गैरत है, न इस्लामी गैरत है, न इंसानी गैरत है, न ख़ानदानी शराफत की गैरत है, सारी गैरतें मुर्दा हो गई। क्या हो गया हम लोगों को? तो मेरे भाइयों, अगर बच्चियों को इस बेराह रवि से बचाना है और अपने लड़कों को भी गैर मुस्लिम लड़कियों के साथ शादी करने से बचाना है, तो आपको कंट्रोल करना पड़ेगा कि उनकी तालीम गाहें किस तरह की हों जहां वो तालीम हासिल करें। एक स्कूल नहीं, दसियों स्कूल मुसलमान बना सकते हैं। अल्लाह ताला के फजल व करम से बहुत कुछ है लोगों के पास, बहुत कुछ कर सकते हैं, लेकिन जो काम करने का है उसकी तरफ तवज्जो नहीं है, और जो काम करने का नहीं है उसकी उस पर पैसा लुटाया जा रहा है, पैसा बर्बाद किया जा रहा है। तो मेरे भाइयों, वत्तकू फितनतल्ला तुसीबन्नल्लज़ीन ज़लमू मिनकुम खासा, बचो उस फितने से कि जो सिर्फ ज़ालिमों के लिए नहीं होगा बल्कि खवास भी उसका शिकार हो जाएगा, और लोग भी उसकी इज्जत में आ जाएंगे उस फितने की, और आज पूरी मिल्लत फितने की जद में है, और लोग शोर मचा रहे हैं, साहब मुर्तद हो रही हैं, मुर्तद हो रही हैं। अरे इलाज तो करो इसका, इस बीमारी का इलाज है, इलाज करोगे सब ठीक हो जाएगा। बीमारी बढ़ रही है, इलाज नहीं हो रहा, इसलिए इस पर कंट्रोल की ज़रूरत है। इसके अलावा मेरे भाइयों, कई मरतबा ये बात भी कही जा चुकी है, आज फिर गोशे गुजार कर रहा हूँ, मोबाइल का इस्तेमाल, इसने भी ख़ानदानों को बर्बाद कर दिया है। फ्री इस्तेमाल हो रहा, कोई कंट्रोल नहीं है, लड़का भी और लड़की भी। और अब तो सूरत हाल क्या हो रही है, अल्लाह हम सब की हिफाज़त फरमाए, कि जवान लड़की और जवान लड़का मोबाइल पर नेट के ज़रिए अपनी मनपसंद रिश्ते तलाश कर लेता है, और फिर माँ बाप को खबर करता है कि फला जगह मुझे शादी करनी, फला जगह मुझे मेरा रिश्ता लेकर चले, नेट पर ही उसने सब मामले तय कर लिए। ये मालूम नहीं कि इसका बैकग्राउंड क्या है, इसका दीनी पोजीशन क्या है, इसका अकीदा क्या है, इसका चाल चलन क्या है,
ज़ाहिर है जो लड़की नेट पर अपने लिए दूल्हा तलाश कर रही है, अंदाज़ा लगा लीजिए उसका चाल चलन क्या होगा, उसका कैरेक्टर क्या होगा, उसका किरदार क्या होगा। उस लड़की को आप अपने ख़ानदान में लाएंगे तो ख़ानदान की तबाही के अलावा कुछ नहीं होगा, ख़ानदान की बर्बादी के अलावा कुछ नहीं होगा। और औलाद की सही तरबियत के लिए ये बुनियादी चीज़ है कि वो बच्चों की माँ का सही इंतखाब हो, सही खातून का इंतखाब हो, दीनदार खातून का इंतखाब हो। लेकिन आज मेरे भाइयों ये भी हो रहा है और माँ बाप मजबूर होते हैं, और कई दफ़ा माएँ बच्चों की बुराइयों पर पर्दा डालती रहती हैं, बाप को ख़बर तक नहीं होने देती। नतीजा ये है कि वो बुराइयाँ पक जाती हैं और इस हाल को पहुँच जाती हैं कि अब कंट्रोल न माँ कर सकती है न कोई और कर सकता है, कोई कंट्रोल करने वाला नहीं होता और जो चाहते हैं करते हैं, सब मुँह तकते हैं, सारा ख़ानदान अजीज़ व क़ारीब न चाहते हुए भी सब कुछ हो रहा है। मेरे भाइयों, इंटरनेट के इस्तेमाल पर नज़र रखो, पाबंदी लगाओ बच्चों पर, बच्चियों पर, कि लिमिटेड उसका इस्तेमाल हो, सिर्फ तालीम के लिए, पढ़ाई के लिए, बाकी किसी काम के लिए उसका इस्तेमाल ना हो। अब जो मालदार लोग हैं, बड़े बड़े घर जिनके हैं, जहां बच्चों के कमरे अलग होते हैं, वहाँ कौन माँ बाप जा रहा है? रात को बच्चे अपने रूम में चले गए और वहाँ वो अपना आधी रात तक, पूरी रात मोबाइल में लगे हुए, इंटरनेट पर लगे हुए, कौन कंट्रोल कर रहा है? न माँ कंट्रोल कर रही है न बाप, उन्होंने तो कमरे में भेज दिया उनको, जाओ आराम करो अपने रूम में। तो मेरे भाइयों, इस पे कंट्रोल की ज़रूरत है, अगर नहीं करेंगे तो हालात बद से बदतर होंगे और जो तबका इस्लाम और मुसलमानों की दुश्मनी में इस वक्त मुल्क में काम कर रहा है उसे मज़ीद मौका मिलेगा। इसी तरह मेरे भाइयों, लड़कियों के अंदर ख़ास तौर पर बेराह रवी का एक सबब है देर से शादी का होना। लड़की जवान हो गई, शादी के लायक हो गई, शादी नहीं हो रही, इसकी कई वजूहात हैं। एक वजह तो ये है कि लड़की बहुत ज़्यादा पढ़ लिख गई है और उसके ख़ानदान में, अजीज़ व अकारिब में उतना पढ़ा लिखा लड़का नहीं मिल रहा है, और दूसरे ख़ानदान में यानी दूसरी बिरादरी में शादी कर नहीं सकता, अपने आप से पाबंदी लगा रखी है। जो पाबंदी अल्लाह ने नहीं लगाई है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं लगाई है, अपने आप से लगा ली है कि सिर्फ अपनी ही बिरादरी में शादी करनी है। लड़का मिल नहीं रहा है, इंतज़ार में बैठे हैं। एक तो ये बिरादरी वाद में नुकसान पहुँचाया है जो सिर्फ हम में गैर मुस्लिमों से आई है, बिरादरी वाद तो उनके यहाँ है, हमारे यहाँ तो है ही नहीं। हमारे यहाँ तो अल मुस्लिम अखुल मुस्लिम की तालीम दी गई है, इन्नमल मुमिनूना इख्वा की तालीम दी गई है, मुसलमान मुसलमान का भाई है। हम जो बोलते हैं ना आपस में वो फला गैर बिरादरी का है, ब्रदर अंग्रेज़ी में भाई को कहते हैं, कलमा पढ़ने वाले मुसलमान को हम अपना भाई नहीं मानते इस बुनियाद पर कि हमने जो बिरादरियाँ बना ली हैं तो मेरी जो बिरादरी है वो उसका उससे ताल्लुक़ नहीं है, इसलिए वो मेरा बिरादर नहीं है। अल्लाह फरमाता है तुम सब कलमा पढ़ने वाले एक दूसरे के बिरादर हो, अल मुस्लिम अखुल मुस्लिम, मुसलमान मुसलमान का बिरादर है, भाई है। कुरान मजीद कहता है इन्नमल मुमिनूना इख्वा, मोमिन मोमिन का भाई है, मुसलमान मुसलमान का भाई है। मेरे भाइयों, एक तो वजह यह है, दूसरी गुरबत, जहेज का लेन देन, शादियों में भारी भरकम लेन देन और रस्मों का
सिलसिला। अब आदमी गरीब है, उसके पास इतना नहीं है कि वो मौजूदा दौर की रस्मों को अंजाम दे सके या लड़के वाले के 500 आदमियों को खाना खिला सके और उसे लाखों रुपए का जहेज दे, उसके पास इतना नहीं है। उसकी बच्ची का रिश्ता भी नहीं आ रहा, 25 साल की लड़की हो गई, 30 साल की हो गई, 32 साल, 34 साल, 35 साल की हो गई। नतीजा क्या होता है? जब लड़कियों की उम्रें गुजरने लगती हैं तो फिर वो अपने लिए शौहर अपने आप से तलाश कर लेती हैं। माँ बाप के पास तो है नहीं, ना आज है ना कल है, इसलिए अपने आप ही इंतज़ाम करो अपनी ज़िंदगी गुजारने का। माँ बाप मर जाएंगे तो भाई भावज कितने दिन रखेंगे, ये भी एक दिन घर से निकाल देंगे, इसलिए इंतज़ाम करो अपना। अब उसे जो मिलता है उसके साथ हो लेती है, गैर मुस्लिम मिलता है उसके साथ हो लेती है, मुसलमान मिलता है उसके साथ हो लेती है। तो ये जहेज, शादियों में गैर इस्लामी रस्में और इस तरह के खुराफात और भारी खर्च वाली शादियाँ, इन्होंने भी पूरी मिल्लत को नुकसान पहुँचाया है। तो गुर्बत भी एक सबब है मुसलमान बच्चियों का गैर मुस्लिम बच्चों के साथ चला जाना। इसी तरह मेरे भाइयों, लड़की पढ़ लिख गई, जॉब कराना, अब किसी मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब हो लगा दी उसने, या कॉल सेंटर में जॉब कर रही है, वहाँ बेपर्दा जाती है, गैर मुस्लिम लड़कों के साथ बैठती है, कब किससे दोस्ती हो जाए और कब किससे शनासाई हो जाए क्या मालूम है। और वही फिर नतीजा होता है कि घर में इत्तला देती है फ़ोन से कि मैंने शादी कर ली है, मैं फलां के साथ जा रही हूँ। तो बच्चियों को कॉल सेंटर मत भेजिए और ऐसी कंपनियों में मुलाजमत के लिए मत भेजिए जहाँ पर गैर मुस्लिमों के साथ उठने बैठने का मामला हो, या मुसलमानों के साथ भी हो, गैर मुस्लिम हो कि मुसलमान हो, किसी के साथ मुसलमान लड़की काम न करे। ऐसी मुलाजमत मत कराइए बच्चियों से, आधी रोटी खा लो भाई इज्जत की खातिर, अपने ख़ानदान की और अपनी इज्जत की खातिर, दीन की खातिर कम खा लीजिए, कम पहन लीजिए, लेकिन उस बच्ची की इज्जत और आबरू को बचाइए। बातें तो बहुत सारी हैं, गौर व फिक्र करें मेरी गुजारिशात पर और जहाँ तक हो सके इस पैगाम को आगे भी पहुँचाएँ, बेदारी लाएँ अपने अंदर और ख़ुद दीन सीखने की कोशिश करें। अल्लाह हमें भी और आपको भी तौफीक अता फरमाए। कुल कौली हादा वस्तगफिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तगफिरूहु इन्नहु काना गफ्फार।